अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अल्लाह से उम्मीद है आप लोग के व्यूअर्स। मैं अभी ये ऊबर लाया था, तो मैंने कहा चलो मैं ऐसा भी लाया था, तो आप लोगों से मैं थोड़ा सा शेयर करूँ कि कैसा ये वो है। तो चलो हमारे साथ अभी देखेगा, ओपन करेगा, बिस्मिल्लाह पढ़कर। चलो हमारे साथ, क्योंकि ये ज़रूरी है, गाड़ी साफ़ करना, घर साफ़ करना। ये मोस्टली मैंने गाड़ी के लिए लिया है, लेकिन चलो घर के लिए भी इस्तेमाल होगा। स्टील है और इसकी ये दो चीज़ें, ये भी है, ये कर देगा ऑन ऑफ, और ये ऑन भी ऑफ, और ये ओपन होगा किस तरीके से। हाँ, इसका ये डालेगा अपने अंदर। ठीक, ये हो गया था, ये हो गया था। बस ठीक है, माशाल्लाह ज़बरदस्त है। अब ये ओपन ऐसा होगा, अंदर सामान है और भी, ये देखो, ओहो ये भी है, हाँ, ये भी है, माशाल्लाह काफ़ी सामान है अंदर। इसका नफा बस ये चीज़ था। मैंने कहा चलो आप लोग थोड़ा सा देखेगा, तो माशाल्लाह ज़बरदस्त है। अब इस्तेमाल हमने नहीं किया, तो इस्तेमाल करेगा तो पता चलेगा कैसा है। ये पाई जो है एक एक लगाना पड़ेगा, तो ये अभी हम लगा रहा है। ठीक है, हो गया था, अभी एक और है गया, इतना पाई रखा है। भी हेल्प कर रहा है बेबी, ओहो हो, बेबी हेल्प कर रहा है, गुड। और ये वाओ, बस बचो बचो, दे दो, न कर क्या ना, न कर, छूट